अरे अरे ये मोटा कहाँ जा रहा है साइकिल से। अरे अरे वो तो निकल गया, मैं भी चलती थी उसके साथ लेकिन मुझे नहीं लेके गया। देखता हूँ मैं अब क्या करता हूँ तेरे साथ। देख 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 मैं अपनी सहेली को बुलाता हूँ। हेलो हेलो मेरी सहेली, मुझे आ जाओ, मुझे लेने आ जाओ। अरे अरे चलो चलो मारने चलते हैं उसको, चलो चलो इस हथौड़े से उसका सीना फोड़ देंगे। अरे अरे ये हवा कहाँ से आ रही है भाई। अरे लगता है कौन आ रहा है भाई। अरे अरे कौन है भाई, हवा तूफान आ रहा है भाई लगता है। अरे अरे भागो भागो भागो, ये 3 सहेलियां हैं, भागो भागो। अरे भाई कहाँ जा रहे हो मुझे छोड़ के। अरे भाई भाग भाग, तुझे भी मार देंगे वो लोग, भाग भाग भाई भाग। अरे मोटी दीदी लगता है वो यही है। अरे देखते हैं, चलो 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 चलो। अरे अरे कहाँ जा रहे हो भाई। अरे मोटे भाई तुम लोग कहाँ जा रहे हो। आज तो मैं तुम लोग की सीना फोड़ दूंगी। अरे अरे सिर को फोड़ दूंगी। अरे हटो हटो तुम लोग हटो यहाँ से। जब तक वो मोटे को मारने जा रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करें। कमेंट में 20 और 10 कितना होता है जरूर बताएं।